आइए दोस्तों, मेरे चैनल होम्योपैथिक फिजिशियन में आप सबों का हार्दिक स्वागत है। आज मैं यानी डॉक्टर जेपी सिंह आप सबों को श्वास तंत्र की बीमारियों के दूसरे अवस्था यानी कि सर्दी जुकाम के दूसरे दौर के चुनिंदा लक्षणों और उसके सटीक होम्योपैथिक दवाओं के बारे में बात करूंगा। अगर आप वाकई में सर्दी जुकाम के दूसरे दौर के लक्षणों से परेशान हैं और उससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें दोस्तों, ताकि आप सही मायने में इस बीमारी से छुटकारा पा सकें। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल के इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते चलें, साथ ही बगल की बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलता रहे। तो आइए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आपने पहली अवस्था पार कर ली है, यानी ऐसा तभी हो सकता है जब आपको या तो सही दवा नहीं मिला हो या सही डॉक्टर, और देखते देखते आप दूसरी अवस्था में प्रवेश कर चुके, तो भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप दूसरी अवस्था के कुछ खास लक्षणों को ध्यान से सुने, जिसके दवाओं के बारे में मैं विस्तार से बताने जा रहा हूँ। नाक से गाढ़ा पीला या हरा चिपचिपा सा बलगम निकले, तो ऐसे लक्षण पाए जाने पर रोगी को कैलीबाइक्रोम 30 जी हाँ, कैलीबाइक्रोम 30 नित्य 4 बार देनी चाहिए। इससे रोगी को शीघ्र ही आराम मिल जाता है। दोस्तों, जब बलगम सिर्फ पीला हो, रोगी को खुली हवा अच्छी लगे और प्यास ना रहे, तो ऐसे में पल्सेटिला 30 जी हाँ, पल्सेटिला 30 की 3 से 4 खुराक रोज रोगी को लेनी चाहिए। दोस्तों, जब नाक से गाढ़ा पीला बलगम खासकर नाक के पिछले हिस्से से गले के अंदर गिरे, कब्ज की शिकायत रहे, पेट व छाती के बीच खालीपन व अंदर की तरफ खिंचाव महसूस हो, ऐसे रोगी को हाइड्रेस्टिस 30 जी हाँ, हाइड्रेस्टिस 30 दिन में 3 से 4 बार तक लेनी चाहिए। इससे तुरंत आराम महसूस होगा। जब नज़ले और जुकाम के साथ रोगी में चिड़चिड़ापन भरा हो, तेज सिर दर्द हो जो ज़रा सा भी हिलने डुलने से बढ़े, नाक काफ़ी संवेदनशील हो चुका हो, वो रोगी एकदम शांत और चुपचाप पड़ा रहना चाहे, तो ऐसे रोगी को ब्राउनिया 30 जी हाँ, ब्राउनिया 30 दिन में 3 से 4 बार लगातार लेनी चाहिए। जब गाढ़ी श्लेष्मा के साथ जुकाम हो, नाक में जख्म व नाक की हड्डियों में सूजन हो, स्राव हरे रंग का मवाद की तरह हो, सिर दर्द व चेहरे पे पसीना आए, प्यास लगे और हाथ पैरों में दर्द हो, गर्म हो या सर्द दोनों ही अवस्था में रोग बढ़े, तो दोस्तों ऐसे लक्षण पाए जाने पर रोगी को मर्कसॉल 30 जी हाँ, ऐसे लक्षण पाए जाने पर रोगी को मर्कसॉल 30 की रोज 4 खुराक लेनी चाहिए। इससे रोगी को अति शीघ्र ही आराम मिलेगा। रोगी में जुकाम की स्थिति हमेशा बनी रहती है,
नाक से लगातार पानी बहता रहे, प्यास तेज हो, साथ में कब्जियत की शिकायत भी हो, तो ऐसे रोगी को नेट्टाम्योर 30 जी हाँ, नेट्टाम्योर 30 की 4 खुराक और साथ में नेट्टाम्योर 6X। जी हाँ दोस्तों, बायोकेमिक दवा नेट्टाम्योर 6X के 4 टैबलेट की 4 खुराक नियमित कुछ दिनों तक लेती रहनी चाहिए। जब अक्सर सर्दी जुकाम रहे और खासकर सुबह के समय ही बढ़े, रोगी नहाने से कतराए, यानी कि रोगी नहाना नहीं चाहे, तो उस रोगी को सल्फर 1 mg जी हाँ, सल्फर 1 mg सप्ताह में एक बार 4-5 सप्ताह तक लेनी चाहिए। इससे रोग हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। जिन रोगियों को बार बार सर्दी जुकाम होता हो, जिसे हम एलर्जिक पेशेंट कहते हैं, वैसे रोगी को ट्यूबरकुलाइनम 1 mg जी हाँ, ट्यूबरकुलाइनम 1 mg की एक खुराक हर हफ्ते लगातार 5-6 महीने तक ले और साथ में बाकी दिन अन्य चुनी हुई दवा लेते रहे, तो वो रोगी सदा के लिए अपने सर्दी जुकाम की तकलीफ से छुटकारा पा जाएगा। यहाँ पे ध्यान रहे, जिस दिन ट्यूबरकुलाइनम लें उस दिन कोई अन्य दवा ना लें। दोस्तों, सर्दी जुकाम की दूसरी अवस्था और उसके तमाम होम्योपैथिक दवाओं के बारे में मैंने आपको पुनः विस्तार से बताया। अब आप ये बताएं कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा या बुरा, ये आप हमें हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताएं, ताकि आपके कमेंट्स के आधार पर हम अपने आगे के वीडियो में और सुधार ला सकें। यदि आपका कोई सवाल या सुझाव है तो उससे भी हमें अवगत ज़रूर कराएं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर दीजिए प्लीज़, ताकि मेरे आने वाले वीडियो की जानकारी आपको हमेशा मिलती रहे। थैंक्स टू ऑल। आइए मिलते हैं अगले एपिसोड में एक और नई बीमारी और उसके होम्योपैथिक उपचार के साथ।